नमस्कार, गेमर इंडिया में आपका स्वागत है। और आज हम एक वायरलेस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। इसका मॉडल नंबर है लॉजिटेक वायरलेस कॉम्बो MK215। आप देखो इसमें क्या क्या लिखा है। बॉक्स में दिया एक माउस दिया, एक USB रिसीवर दिया है, बैटरी इनबिल्ट है इसमें लगी हुई आई है, वो सपोर्ट दिया है। हेल्प डिक्लेरेशन दिया गया है, कुछ कंपनी की इंफॉर्मेशन है। यहाँ पे सीरियल नंबर लिखा है, ये देखिए। और यहाँ इसके फीचर्स वगैरह दिए गए हैं। इसका कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है, पावरफुल कनेक्शन USB का, बैटरी दी गई है 24 मंथ की। बटन काफ़ी कंफर्टेबल है, बताया गया है। सेटअप वगैरह दिया है मैंने। दिया है। ये वायरलेस माउस है। ये रहा कीबोर्ड, छोटा साइज है काफ़ी इसका, इतना बहुत छोटा है। स्टैंड करने के लिए इसकी सपोर्ट दिया गया है। तो वायरलेस रिसीवर दिया है। एक वायरलेस रिसीवर दिया है, इसमें कुछ लिखा गया है। रेटिंग 5 वोल्ट 55 मिली एम्पेयर की है। मेरी चाहना है, यहाँ लॉजिटेक लिखा गया है। एक मैनुअल गाइड दी गई है क्लास में। चलिए उसे टेस्ट करिए। तो यहाँ पे मैंने ये सेटअप कर लिया ऐसे। यहाँ पे मैंने वायरलेस रिसीवर लगाया, देखो। और ये है माउस, बस इसमें कहीं लाइट नहीं गई, कोई भी लाइट नहीं है इसमें। जो माउस का वेट है वो थोड़ा हैवी है, क्योंकि इसमें देखो कि 2 बैटरियाँ लगी है इसमें, तो थोड़ा आपको लग सकता है हैवी। वैसे दोनों काफ़ी अच्छे हैं कीबोर्ड माउस। तो आपको अगर लेना हो तो ये स्नैपडील से आप ले सकते हो उसे। अगर आपको उसको लेना है तो आप यहाँ से ले सकते हैं, अमेज़ॉन इंडिया से।
1098 का मिल रहा है। स्नैपडील और फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपना सपोर्ट बनाए रखें। जय हिंद।